महाराष्ट्र में अक्सर कांग्रेस और शिवसेना में अनबन की खबरें सामने आती हैं, जिसे लेकर बीजेपी जमकर चुटकी लेती है। यहां तक कि वो तकरार को बढ़ाकर सत्ता पर काबिज होने के सपने भी देखती है। लेकिन आज शिवसेना ने ऐसा बयान दिया है जिसके बाद बीजेपी के अरमान तो बिखरेंगे ही, साथ ही कांग्रेस को भी नई ताकत मिलेगी। इतना ही नहीं, महागठबंधन में कांग्रेस की भूमिका भी तय होगी। एक वक्त था जब कांग्रेस का देश के आधे से ज्यादा राज्यों पर कब्जा था, लेकिन अब पार्टी की सत्ता तो दूर, वो तो विपक्ष की भूमिका में भी नहीं आ पा रही है। 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस कोई कमाल नहीं कर पाई, यहां तक कि बंगाल में तो उसका सूपड़ा ही साफ हो गया। इसीलिए बीजेपी उसे अपने निशाने पर ले रही है, साथ ही महागठबंधन में कांग्रेस की भूमिका को लेकर भी संशय हो रहा है। लेकिन कांग्रेस की सहयोगी शिवसेना ने आज उसका बचाव करते हुए पार्टी को अब भी मजबूत बताया है। शिवसेना ने आज अपने संपादकीय सामना में कांग्रेस नेतृत्व का पक्ष लेते हुए प्रमुख विपक्षी पार्टियों को केंद्र के खिलाफ एकजुट होने का अनुरोध किया है। संपादकीय में ये भी कहा गया कि हाल ही में 5 राज्यों में हुए विधानसभा चुनावों में कांग्रेस का प्रदर्शन निराशाजनक रहा है, लेकिन बंगाल, असम और पुडुचेरी में मुख्यमंत्री पद पर विराजमान होने वाले तीनों पूर्व कांग्रेसी हैं। शिवसेना ने कहा कि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी, असम में हिमंता बिस्वा सरमा, पुडुचेरी में एन रंगास्वामी मुख्यमंत्री पद पर विराजमान हुए, लेकिन ये तीनों पूर्व कांग्रेसी हैं। उन्हें कांग्रेस पार्टी से बाहर जाना पड़ा, लेकिन जहां गए वहां उन्होंने अपना अस्तित्व अधिक दीप्तिमान किया। ममता बनर्जी ने मोदी शाह से संघर्ष करके विजय हासिल की, उनकी जड़ कांग्रेस ही है। इतना ही नहीं, शिवसेना ने महागठबंधन में कांग्रेस की भूमिका को लेकर भी बयान दिया। पार्टी की ओर से कहा गया कि कांग्रेस महागठबंधन में पहले की तरह ही अपनी भूमिका निभाएगी, उसे कोई भी पीछे धकेलने की कोशिश नहीं करेगा। अब शिवसेना का ये बयान जहां एक तरफ कांग्रेस को खुशी देने वाला है, तो दूसरी तरफ बीजेपी को निराश करने वाला है, क्योंकि पार्टी कांग्रेस को कमजोर बताकर ही सत्ता की नींव हिलाने की कोशिश कर रही थी, मगर अब शिवसेना ने उसकी बोलती बंद कर दी, जिससे एक बार फिर बीजेपी के खिलाफ एकजुटता साफ नजर आई है। DB लाइव की रिपोर्ट।